अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद शाजिब अली है। मैं टोपी सवाबी से आया हूँ। मैं काफ़ी टाइम पहले दरख्त से गिरा था, तो मेरे कमर में थोड़ा मसला आ गया था मोरों के। तो फिर उसके बाद मुझे बहुत दर्द होता था। फिर मैं यहाँ पर आया, 3 मंथ पहले मैंने चेकअप कराया था। तो फिर चेकअप तो भूल गया। अब कराया था आपने, अब आप कैसा फील कर रहे हैं? अब काफ़ी बेहतर फील कर रहा हूँ। फिर उसके बाद मैं आया था 3 मंथ्स के बाद। मैंने फुल एक्सरसाइज वगैरह की थी। इस वजह से अभी कल परसों मैंने एक्सरे कराया, वो भी बिल्कुल परफेक्ट था। इसलिए आपको एडवाइस देना चाहता हूँ, आप लोग भी आ सकते हैं यहाँ पर। बिना ऑपरेशन, बिना मेडिसिन के आपको फुल इलाज हो जाएगा।